A very good morning to all of you. This is Abhilasha Nahata, your social science teacher. So class, if you guys are able to hear my voice clearly, please do raise your hands. Okay, thank you so much everybody. You may lower down your hands now. So class, in our last class, we started this new chapter of your book, Democratic Politics 2, chapter number 2, Federalism. So we started this chapter with the definition of federalism. What is federalism? Federalism is the type of, you may say, different levels of the government. It is a system of government in which power is divided between a central authority and various constituent units. Here, power is divided between different units. Okay, power is divided between different levels of the government. Okay, so after that, we talked about unitary form of government and federal system of government. So what is this unitary form of government? Unitary form of government means unit. What is the meaning of unit? Unit means one. Take a single party or one party, one level of government. Okay, कुछ examples भी दिया था मैंने आपको. United Kingdom, China, examples हैं आपके unitary form of government के. Federal system of government, where there are so many levels of government, two or more levels of government are there. Power is divided between central authority and state authority. Okay, some examples are USA, India, so the Belgium. These are some of the examples of the federal system of the government. Okay, now after that we started the key features of the federalism. So what are the characteristics of the federalism? What are the features of the federalism? We have done this three features. So I repeat, there are two or more levels of the government. Different tiers of government govern the same citizens, but according to their jurisdiction, but according to the area over which they have the right to do, they have the right to make decisions. Okay, on specific matters, like same matters, same citizens ko govern karte hain, but different matters mein. After that, we talked about the existence and authority of each tier of government is constitutionally guaranteed. कि कौन से टायर का कौन से लेवल ऑफ गवर्नमेंट की क्या अथॉरिटी है, क्या पावर है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन में असाइड किया गया है. ठीक है, स्पेसिफाई किया गया है कि सेंट्रल अथॉरिटी क्या काम करेगी, स्टेट अथॉरिटी क्या काम करेगी, एंड इट्स एग्जिस्टेंस एंड इट्स अथॉरिटी इज गारंटेड इन आवर कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, सो नाउ आवर नेक्स्ट फीचर इज the fundamental provisions of the constitution cannot be unilaterally changed by one level of government. Yes, the fundamental provisions, jo aapke basic provisions hain constitution ke, usse ki koi bhi ek level of government, theek hai, one चाहे वो सेंट्रल अथॉरिटी हो, चाहे वो स्टेट अथॉरिटी हो, कोई भी वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट उसे क्या है, चेंज नहीं कर सकती है. इफ दे थिंक लाइक कुछ चेंजेस होने चाहिए, तो दोनों लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट का कंसेंट होना उसमें बहुत ज्यादा जरूरी है. ओके, स्टेट गवर्नमेंट और या फिर कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट में जो गवर्नमेंट है और सेंट्रल अथॉरिटी में जो गवर्नमेंट है, अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चेंजेस करने हैं, उनके प्रोविजंस में कुछ चेंजेस करने हैं, तो यू हैव टू टेक कंसेंट ऑफ बोथ द लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट. किसी भी एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट ने अगर बोल दिया हम चाहते हैं, तो वो इंडिविजुअली वो ये काम नहीं कर सकता है. ठीक है, तो ये आपका हो गया फोर्थ फंक्शन. नाउ द फोर्थ फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन फेडरलिज्म. नाउ द नेक्स्ट फीचर ऑफ द फेडरलिज्म इज
courts have the power to interpret the constitution and the powers of different levels of government. बहुत important feature है ये आपका. Courts have the power to interpret the constitution and the powers of the different levels of government. ठीक है, जो हायर कोर्ट है, हायर कोर्ट कौन सा है? अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो हमारे इंडिया में हायर कोर्ट कौन सा है? इंडिया में हायर कोर्ट है आपका सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया. ठीक है, सो जो किसी भी कंट्री में जहां पे फेडरलिज्म है, जो हायर कोर्ट है वो एक्ट करता है एज एन अंपायर. ठीक है, कि अगर डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में अगर कोई डिस्प्यूट अराइज हो जाता है तो उस डिस्प्यूट्स को कौन उस डिस्प्यूट्स को कौन सॉल्व करता है, उन कॉन्फ्लिक्ट्स को? हायर कोर्ट ऑफ इंडिया. ठीक है, डिफरेंट, फॉर एग्जांपल राजस्थान गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में कोई डिस्प्यूट अराइज हो गया, कोई कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो गया. ठीक है, तो उस डिस्प्यूट को जो हायर कोर्ट है हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो क्या करता है? सॉल्व करता है. राइट, तो कोर्ट के पास ये पावर होती है कि वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट कर सकते हैं. ठीक है, उनके पास पावर्स होती है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करे एंड द पावर्स ऑफ डिफरेंट लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट, कि जो डिफरेंट लेवल्स है गवर्नमेंट की, जो डिफरेंट लेवल्स है उनको भी इंटरप्रेट कर सकती है, उनके उनके जो पावर्स है उसको क्या कर सकती है? एक्सप्लेन कर सकती है, एक्सपाउंड कर सकती है. ठीक है, सो नाउ द नेक्स्ट, यस तौशिक एंड विधि. हेलो, यस बेटा. मैम आपने फर्स्ट प्रोविजन बताया, द फंडामेंटल प्रोविजंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, कि मैम वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट कैन नॉट चेंज एनी फंडामेंटल प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. तो मैम गवर्नमेंट तो कभी चेंज ही नहीं करती, लेजिस्लेचर करता है. बेटा लेजिस्लेचर क्या है? गवर्नमेंट ही तो है मैम. लेजिस्लेचर में तो ये आएंगे ना, लोकसभा, राज्यसभा और ये सब. तो लोकसभा राज्यसभा में कौन होते हैं? मैम गवर्नमेंट, मतलब जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट को हम एग्जीक्यूटिव में नहीं मानेंगे. गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव्स गवर्नमेंट इम्प्लीमेंटेशन में तो हेल्प करते हैं ना बेटा. तीनों ही लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है, ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट जो है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, वो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को चेंज करने में हेल्प करती है. कोई भी एक लेवल नहीं कर पाता या एक ऑर्गन नहीं कर पाता. ठीक है, जुडिशियरी का भी रोल होगा, एग्जीक्यूटिव का भी रोल होगा और लेजिस्लेचर का भी रोल. ओके, वी आर नॉट टॉकिंग हियर स्पेसिफिकली फॉर इंडिया. ठीक है, हम एक नॉर्मल फेडरलिज्म के फीचर्स के बारे में पढ़ रहे हैं फर्स्ट ऑफ ऑल. ठीक है, आई एम गिविंग यू सम एग्जांपल्स बिकॉज एग्जांपल्स के थ्रू हम उस टॉपिक को अच्छे से समझ पाते हैं. दैट्स व्हाई आई एम गिविंग यू द एग्जांपल ऑफ इंडिया. ठीक है, बिकॉज हम चीजें देखते हैं यहाँ पे. राइट, तो ऑर्गन ऑफ द गवर्नमेंट, तीनों ही ऑर्गन्स हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी, तीनों ही गवर्नमेंट के ऑर्गन्स ही हैं. तो तीनों को हम गवर्नमेंट ही बोलेंगे. ओके, तो जस्ट पॉलिटिक्स में है इसका मतलब ये थोड़ा ना कि खाली वही गवर्नमेंट है या जो प्राइम मिनिस्टर है वही गवर्नमेंट है. नो, ठीक है. यस मैम, थैंक यू मैम. ओके बेटा, सो बैक टू द पॉइंट. So courts have the power to interpret it. So here judiciary, ठीक है, courts क्या है? Judiciary आ गया. Judiciary के पास ये power है, courts के पास ये power है, वो constitution को या फिर different levels of government के powers को expand कर सके, interpret कर सके. Right? Next, sources of revenue for each level of government are clearly specified to ensure its financial autonomy. कौन से लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास उनका सोर्स क्या होगा रेवेन्यू का? रेवेन्यू मीन्स टैक्स हो गया यहाँ पे. ठीक है, कि कौन से लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास टैक्स कौन सा होगा? अब देखो बेटा, सिटीजन्स तो सेम ही है ना, बट सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट उनका जो ज्यूरिसडिक्शन है, उनका जो दायरा है, उनका काम करने का जो एरिया है, सब्जेक्ट है, वो डिफरेंट है.
ठीक है, तो सिटीजन्स तो सेम है, रेवेन्यू तो उन्हीं सिटीजन्स में से ही आ रहा है, बट जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कौन से रेवेन्यूज जाएंगे, ठीक है, वी विल टॉक अबाउट इट कि कौन से टैक्स सेंट्रल के पास जाते हैं और कौन से टैक्स आपके स्टेट के पास जाते हैं, वी विल टॉक अबाउट इट लेटर, ठीक है, लिस्ट में मेंशन किया गया है। तो जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू है गवर्नमेंट का वो स्पेसिफाई किया जाता है, क्लियरली स्पेसिफाई किया जाता है एक फेडरल स्ट्रक्चर में कि उनका फाइनेंशियल जो है इंडिपेंडेंस है, दैट्स व्हाई इट इज क्लियरली मेंशन कि क्या सोर्स ऑफ रेवेन्यू होगा डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। एंड द लास्ट वन इज द फेडरल सिस्टम हैज ड्यूअल ऑब्जेक्टिव्स, ड्यूअल मींस टू, ठीक है, अब दो ऑब्जेक्टिव्स है उसको एक फेडरल स्ट्रक्चर में, दो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, फर्स्ट टू सेफ गार्ड एंड प्रमोट द यूनिटी ऑफ द कंट्री, हमें हमारी कंट्री की सुरक्षा करनी है, वी हैव टू प्रोटेक्ट आवर कंट्री, वी हैव टू प्रोटेक्ट द सोवेरनिटी, वी हैव टू प्रोटेक्ट द इंटेग्रिटी ऑफ आवर नेशन, ओके, अकोमोडेट रीजनल डाइवर्सिटी, वी हैव टू अकोमोडेट और यू कैन से वी हैव टू प्रमोट कि ऑब्वियसली डाइवर्सिटीज हैं तो रीजनल डाइवर्सिटीज को हमें क्या करना है, हेल्प करना है, उन्हें डेवलप करने में हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए रीजनल डाइवर्सिटी को। सो दीज आर द टू ड्यूअल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द फेडरल सिस्टम। वन मार्क में पूछ लिया जाता है व्हाट आर द ड्यूअल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द फेडरल सिस्टम, ओके, सो फर्स्ट वन इज टू सेफ गार्ड एंड प्रमोट द यूनिटी ऑफ द कंट्री, वी हैव टू प्रोटेक्ट आवर कंट्री, वी हैव टू प्रमोट द इंटेग्रिटी और यूनिटी ऑफ आवर कंट्री, वी हैव टू सेफ गार्ड आवर नेशनल हेरिटेज, आवर सिटीजन्स, आवर लैंड एक्सेट्रा, ओके, कंट्री में सब कुछ आ जाता है। एंड द सेकेंड वन इज टू अकोमोडेट रीजनल डाइवर्सिटी, हमें जो भी रीजनल डाइवर्सिटी है, ऑब्वियसली राजस्थान का रीजन जो है, यहाँ का कल्चर, यहाँ की लैंग्वेज, यहाँ का ट्रेडिशन काफी डिफरेंट है एज कम्पेयर्ड अगर हम वेस्ट बंगाल में जाए, वहां का कल्चर, वहां का ट्रेडिशन सब कुछ बहुत डिफरेंट है। तो ये जो डाइवर्सिटी है, जो डिफरेंसेस है, उनको डेवलप करने में हमें क्या करना चाहिए, हेल्प करना चाहिए, प्लस उनको आपस में हमें रिस्पेक्ट देनी चाहिए उस डिफरेंसेस को, ना कि हमें डिस्क्रिमिनेट करना चाहिए। Okay, so finally, and these two aspects like regional diversity and accommodate regional diversity and to promote the unity of the nation, these two aspects are very crucial for the institutions and the practice of federalism. ये दोनों ही बहुत ज्यादा crucial objectives बोल सकते हो, या फिर crucial aspects है, ठीक है, किसी भी institution के लिए, किसी भी कंट्री के लिए, ओके, सो एन आइडियल फेडरल सिस्टम हैज टू एस्पेक्ट्स, क्या क्या होने चाहिए, म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए, दोनों ही लेवल ऑफ गवर्नमेंट, दो है, तीन है, थ्री टायर सिस्टम है इंडिया में, जैसे थ्री टायर सिस्टम है, तो अगर टू लेवल सिस्टम है, थ्री टायर सिस्टम है, तो उनमें आपस में लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में क्या होना चाहिए, एक ट्रस्ट होना चाहिए, म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए दोनों को। एंड सेकेंडली अग्रीमेंट टू लिव टुगेदर, कि साथ में रहने का, साथ में काम करने का जो है एक अग्रीमेंट होना चाहिए, एक कंसेंसस होना चाहिए, ठीक है। तो एक फेडरल, एक आइडियल या फेडरल सिस्टम हम उसी को बोलेंगे जो ये दोनों एस्पेक्ट्स जो है उसको फुलफिल करते हैं, एक तो आपस में दोनों ट्रस्ट कर रहे हो, दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट आपस में ट्रस्ट करते हो कि यस सेंट्रल अच्छा काम कर रही है या फिर स्टेट जो है अच्छा काम कर रही है, सही डिसीजंस ले रही है। एंड द सेकंड वन इज अग्रीमेंट टू लिव टुगेदर, कि यस हमें क्या है, साथ में रहना, मतलब कि साथ में रह के साथ में काम करने में काम करने का एक कंसेंसस, राइट। सो दीज आर सम ऑफ द फीचर्स ऑफ द फेडरलिज्म। फर्स्ट वन, टोटल सेवन फीचर्स ऑफ फेडरलिज्म आर देयर। फर्स्ट वन, देयर आर टू और मोर लेवल ऑफ गवर्नमेंट। सेकंड वन, ईच डिफरेंट टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट गवर्न द सेम सिटीजन बट ऑन डिफरेंट डिफरेंट एरियाज। थर्ड वन, द एरियाज, द वर्किंग एरियाज ऑफ ईच लेवल ऑफ गवर्नमेंट इज स्पेसिफाइड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। Fourth one is if someone or one level of government wants to change the fundamental provision, it can't.
the consent of both the levels of government or all the levels of government is required to make changes in the constitution or fundamental provisions of the constitution. Next one, courts have the power to interpret the constitution. Judiciary plays a very important role, because judiciary has the power to interpret the constitution and even interpret the powers of different levels of government. Next, source of revenue is specified in our constitution, clearly specified in our constitution ki kaun se level of government ke paas kahan se kya aayega, kahan se kitna revenue aayega, kaun sa revenue kiske paas jayega. It is clearly mentioned in our constitution. And the last feature of the federalism is the federal system has dual objectives. Two objectives are there. First one is to safeguard and promote the unity and integrity of our country, and the next one is to accommodate regional diversity. And if I conclude, an ideal federal system has two aspects: mutual trust and agreement to live together. Okay, and if both these aspects is very crucial for any country, for any institution, if they are fulfilling this these aspects, that country has an ideal federal system, or you can say ideal federal federalism. Okay, so the very important question, key features of the federalism, तो अच्छे से इससे कर लेना. आपके बुक में बहुत क्लियरली और पॉइंट टू पॉइंट इसे मेंशन किया गया है. ठीक है, नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज डिफरेंट routes थ्रू विच फेडरेशन कैन बी formed. अब क्या routes हो सकते हैं, क्या यू कैन से some persons pronounce this term as routes. तो क्या routes हो सकते हैं, क्या routes हो सकते हैं फेडरेशन को बनाने के. ठीक है, अब फेडरेशन कैसे बनता है. फेडरेशन में मेन फेडरेशन क्या है, पावर को डिवाइड करना. ओके, सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वेयर पावर इज डिवाइडेड बिटवीन डिफरेंट टायर्स ऑफ द गवर्नमेंट, राइट. तो हाउ वी कैन मेक द फेडरल सिस्टम और हाउ वी कैन फॉर्म द फेडरेशन. सो देयर आर टू काइंड्स ऑफ राउट्स थ्रू विच फेडरेशन कैन बी फॉर्मड, हैव बीन फॉर्मड. दो राउट्स हैं, दो पाथ्स हैं जैसे कि हम फेडरेशन बना सकते हैं. फर्स्ट वन इज कमिंग टुगेदर फेडरेशन एंड द सेकेंड वन इज होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन. एंड नाउ गो थ्रू द नेम ऑफ these routes. Coming together or holding together. Coming together मतलब आना, खुद आना. Holding together मतलब कोई किसी को hold करके रखता है. ठीक है, so coming together federation क्या है, independent states coming together on their own to form a bigger unit. जो अब इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं, ठीक है, छोटे छोटे स्टेट्स जो हैं, वो खुद आते हैं और क्या करते हैं, एक बिगर यूनिट बना देते हैं, खुद आते हैं. ठीक है, जस्ट लुक एट द स्क्रीन, दीज आर सम ऑफ द इंडिपेंडेंट स्टेट्स. ठीक है, अब ये क्या है, ये चार पांच इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं, ठीक है, एक ही टेरिटरी में रह रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल यूएसए मान लो, तो ये आ रहा है, ये आपस में आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, ये खुद आ गए, ये भी खुद आ गए. तो और इन्होंने मिलके क्या किया, एक मिलके इन्होंने खुद ने एक बिगर यूनिट बना ली. इन्होंने क्या कर लिया, आपस में पांचों के पांचों स्टेट्स मिल गए और इन्होंने एक बिग यूनिट बना ली, बिगर यूनिट बना ली. सो इंडिपेंडेंट स्टेट्स कमिंग टुगेदर ऑन देयर ओन, ठीक है, वो खुद आते हैं ऑन देयर ओन टू फॉर्म अ बिगर यूनिट, एक बिगर यूनिट बनाने के लिए. ओके, व्हाई इन होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन व्हाट हैपेंस, अ लार्ज कंट्री डिसाइड टू डिवाइड इट्स पावर बिटवीन द कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स एंड द नेशनल गवर्नमेंट. एक बड़ी सी कंट्री है, टेक एन एग्जाम्पल, ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, बहुत सारे स्टेट्स हैं या कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, और ये बोल दो विलेजेस हैं या फिर ऐसे कुछ भी मान लो, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, बहुत सारे हैं. ठीक है, अब क्या करती है, जो एक बड़ी सी कंट्री है वो क्या करती है, अपनी पावर को डिवाइड कर देती है. ठीक है, उनके पास मेन पावर होती है इस बड़ी कंट्री के पास, अब वो क्या कर रही है, अपनी पावर को थोड़ा थोड़ा डिवाइड कर रही है सबके बीच में. ठीक है, सपोज दीज आर द स्टेट्स,
वो क्या कर रही है, सेंट्रल अपनी पावर को डिवाइड कर रही है, अपनी पावर को खुद दे रही है इन्हें. तो दिस इज कॉल्ड होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन. ओके, इन कमिंग टुगेदर फेडरेशन व्हाट हैपन, इंडिपेंडेंट स्टेट्स कमिंग टुगेदर ऑन देयर ओन. और होल्डिंग टुगेदर में क्या करती है, लार्ज जो एक जो कंट्री है वो डिवाइड करती है पावर को. होल्डिंग टुगेदर में कंट्री खुद डिवाइड करती है, और कमिंग टुगेदर में इंडिपेंडेंट स्टेट्स खुद आते हैं और एक बिगर यूनिट बनाते हैं. ओके, ऑल कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स यूजुअली हैव इक्वल पावर्स एंड आर स्ट्रॉन्ग एज अ फेडरल गवर्नमेंट. जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स हैं उनके पास इक्वल पावर्स होते हैं. ऑब्वियसली इंडिपेंडेंटली आए हैं वो लोग, ठीक है, इंडिपेंडेंटली खुद चला के आए हैं और खुद बोल रहे हैं कि चलो हम मिलके एक बिगर यूनिट बना लेते हैं. तो इनकी जो पावर्स होती है, अगर इनके पास टोटल 10 पावर्स है इस कंट्री के पास, तो इस स्टेट के पास, तो इस स्टेट के पास भी क्या होती है, टोटल 10 पावर होती है. इस स्टेट के पास भी टोटल कितनी पावर्स होगी, 10 होंगी. और इस स्टेट के पास भी टोटल कितनी पावर होंगी, 10 पावर्स होंगी. ठीक है, तो जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स हैं इनके पास इक्वल पावर्स होते हैं एंड आर स्ट्रॉन्ग एज अ फेडरल गवर्नमेंट. और एज अ फेडरल गवर्नमेंट भी, और साथ में अगर जब काम करते हैं, जब फेडरलिज्म होता है या फेडरल गवर्नमेंट सेंट्रल लेवल पे भी सब लोग मिलके बहुत स्ट्रॉन्गली मिलके काम करते हैं. ओके, so this is called federal coming together federation. Now in holding together federation, central government tends to be more powerful than the states. Constituent units of federation have unequal power. Obviously ek large jo country hai wo kya kar rahi hai, wo apni power ko divide kar rahi hai. Theek hai, wo bol rahi hai lo meri thodi thodi powers aap le lo, central government aisa bol rahi hai. To yahan pe jo more powerful hota hai, zyada powerful kaun hota hai, ज्यादा पावरफुल यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट होती है स्टेट्स के कंपैरिजन में. और जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैव डिफरेंट डिफरेंट पावर, अनइक्वल पावर होती है. ऐसा नहीं कि इस स्टेट को अगर 5 पावर्स दिए तो इसको भी 5 पावर्स मिलेगी, इसको भी 5, किसी को 10 भी मिल सकती है, किसी को 2 भी मिल सकती है, किसी को 1 भी मिल सकती है. बट एज कंपेयर टू सेंट्रल गवर्नमेंट, इन सबके पास जो पावर होती है वो कम होती है. ठीक है, और अगर हम कुछ एग्जाम्पल्स देखें तो कमिंग टुगेदर फेडरेशन के एग्जाम्पल है यूएसए, ऑस्ट्रेलिया एंड स्विट्जरलैंड. दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ कमिंग टुगेदर फेडरेशन. एंड होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन में है इंडिया, स्पेन, बेल्जियम. इंडिया सबसे अच्छा एग्जाम्पल है होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन का. इंडिया, बेल्जियम को भी, बेल्जियम का भी हमने देखा था लास्ट चैप्टर में, बेल्जियम एंड स्पेन. दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन. So I repeat once again, coming together federation, independent states coming on their own to make the bigger unit, while in holding together federation, a country or a central government divides its power between different constituent units or constituent states. ठीक है, अपनी power को divide कर देती है. Coming together federation, all the units have equal power, while in holding together federation, central government have more power as compared to the constituent units. Some examples of coming together federation are Australia, Switzerland, USA. And in holding together federation, क्या क्या examples हैं? India, Spain, Belgium, etc. These are some of the examples of holding together federation. Okay? So class, this is our next topic. What makes India a federal country? We will talk about this in our next class. So this is all about today. Thank you everybody for joining the class. So now if you guys have any doubt regarding these topics, we have cleared the definition of it. We have done with the definition of federalism. After that, we have done with the difference between the unitary form of government and the federal systems. After that, key features of the federalism. And the fourth topic is we have done with the different routes of federation, or you can say coming together federation and holding, difference between the coming together federation and the holding together federation. These four topics have been completed. So now if you guys have any doubt, you may ask me. Yes, Dave.
यस देव।